यहाँ फेवरेट डिश बनी है, जो कि ये आलू भजिया है, ये पालक भजिया है और ये आलू चिप्स है, जिसमें से ये चटनी है और ये मतलब तड़का लगा के बनी है, जिसमें से इसमें प्याज, लहसुन, जीरा, अदरक, मेथी, अजवाइन सब है। और ये दाल मखनी है, जिसमें से ये फ्राई करके बनी हुई है। और ये हमारा चावल हो गया। ये गाइस हमारी स्पेशल डिश है।